बस बस बैठ जाओ। अबे लौड़ा, एक माल हील भी नहीं किया। हील है ही नहीं। बस तड़तड़ा देना मार के ऐसे। अबे अबे डीपी ले डीपी ले डीपी ले डीपी ले डीपी ले डीपी ले। एक मार डीपी गाड़ और पड़ती है। इसके Marked पीछे a बैठ, इसके पीछे location. बैठ, इसके पीछे वहां मत बैठ, नॉक हो जाएगा इसको पीछे। लो मत फुटप्रिंट मत दो अंदर। जो है सब सही। डर जाएगा बोलो। दूसरा वो बोलो। लोग सीढ़ी के पास बैठा हुआ है। सीढ़ी के पास बैठा हुआ है, यहाँ पे एकदम बैठा हुआ है एग्जैक्ट Marked a location. टीपी लेके। नहीं, मिला डीपी मूवी पर 23/45 गोली है। एक रिलोड भर का खाली। बैठा हुआ। बाय बाय। ये दो भाई आप। ऑल डेड। ओपी भाई ओपी। ओपी भाई। पता है हीलिंग होता नहीं मार पाता वो, उसका डैमेज पूरा मेरा था पता है, बस भोसड़ी का हीलिंग के चक्कर में मारे गए।